आइए आज आपको हम एक विशेष वीडियो दिखाने वाले हैं जो कि आपको बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। और सभी दोस्तों से अगर मेरे इस YouTube चैनल पर सभी दोस्तों का, मेरे इस KP इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में सभी दोस्तों का बहुत बहुत फ्रेंड्स स्वागत है। तो एक अजीब गरीब फाइल लेकर आपके पास हम आज आए हैं और वीडियो दोस्तों पूरा देखिएगा, जब भी आपको दोस्तों समझ में आएगा। तो ये दोस्तों एक साउंड मास्टर कंपनी का एम्पलीफायर जो कि 80 वाट का एम्पलीफायर है। ये देखिए इस प्रकार से एम्पलीफायर पूरा ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों कई एम्पलीफायर में इस प्रकार से दोस्तों फॉल्ट होता है हमारे पास कि उनमें क्या होता है कि जब भी दोस्तों हम क्या करते हैं, इसमें दोस्तों एक ऐसा फॉल्ट है एम्पलीफायर में। तो ये देखिए इसमें हम पैनल हमारा चल रहा है अभी। देखिए हम थोड़ा सा इसमें आवाज़ खोलते हैं। एम्पलीफायर दोस्तों क्या है, इसकी बॉडी पूरी दोस्तों खुली हुई है अभी। तो यहाँ पर हम हाथ रखते हैं तब तो हमारा हमिंग चला जाता है, वो तो आप जानते हैं। लेकिन इसका हम पूरा पेडी बंद कर देते हैं तब भी इसमें दोस्तों इस प्रकार का दोस्तों प्रॉब्लम है एम्पलीफायर में हमारे। तो ये हमारा दोस्तों प्रॉब्लम क्यों है, ये देखिए हमारे एम्पलीफायर में दोस्तों क्लियर आवाज़ है, सारा हमारा बिल्कुल दोस्तों क्लियर है। इसमें ब्लूटूथ पैनल हमारा चल रहा है, ये भी हमारा इसमें USB दोस्तों कार्ड लगा हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर हमारा बेस का है वॉल्यूम। मैं ज़्यादा दोस्तों ये सॉन्ग नहीं चला सकता, नहीं तो इसमें कॉपीराइट दोस्तों समस्या आ जाएगा। तो इसका बेस हम पूरा, इसका ट्रबल सारा हमारा वर्क कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक इसमें अजीब समस्या ये है कि ये वाला देखिए इसके माइक सेक्शन है दोनों। अगर इस वाले वॉल्यूम को देखिए हम खोलते हैं तो देखिए इसमें किस प्रकार से एक साउंड आ रहा है। और देखिए इसका हम माइक फर्स्ट खोलते हैं तो इस प्रकार देखिए इसमें पूरा साउंड कैसा पूरा ख़राब कर देता है ये। और इसमें दोस्तों ये ढक्कन लगने के बाद भी इस प्रकार समस्या आती है। ऐसा नहीं है कि इसमें ढक्कन लगने के बाद समस्या नहीं आती है, इसमें कोई सिग्नल आउटपुट, ऑडियो सिग्नल आउटपुट होते हैं, तो उस वजह से दोस्तों ये नहीं है दोस्तों इसमें समस्या है। तो कहीं हमारे यूट्यूबर भाई बता देते हैं कि यहाँ पर एक आप ऐसी जो हमारा वायरिंग है बीच वाले पिन पर, वहाँ पर एक 100 किलो ओम्स का रजिस्टेंस लगाइए फ्रेंड्स। हमने दोस्तों 100 किलो ओम्स का रजिस्टेंस भी लगाया, सारा चीज़ें दोस्तों किया उनके बताने पर, लेकिन दोस्तों हमारा फॉल्ट नहीं गया। तो दोस्तों ये क्या समस्या है, क्या हमारी समस्या हो सकती है, आप ज़रूर दोस्तों कमेंट के माध्यम से बताएं। ये सब दोस्तों ये वीडियो है दोस्तों, आप लोगों की वीडियो है कि आप लोगों को दोस्तों कमेंट के माध्यम से बताना है। ये देखिए इसका प्रकार हमने देखिए यहाँ पर, ये देखिए हमारा दोस्तों ये पूरा साउंड ख़राब कर देता है। ये देखिए इसको भी खोल रहे हैं और देखिए हमारा पूरा दोस्तों हमारा पूरा साउंड ख़राब कर देता है। हम जैसे हमारा USB पैनल का वॉल्यूम खोल देते हैं तो हमारा बिल्कुल चलता है, लेकिन अगर हम ये वॉल्यूम खोल देते हैं तो हमारा बिल्कुल दोस्तों ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों ये किस प्रकार का दोस्तों फॉल्ट हो सकता है, आप लोगों के लिए दोस्तों कमेंट है। नहीं तो दोस्तों इस पर दोस्तों मैं कुछ समय बाद वीडियो ज़रूर दोस्तों अपलोड करूँगा। अभी इस पर दोस्तों वीडियो नहीं है। अभी दोस्तों आप लोगों के कमेंट के आधार पर यूट्यूबर जो दोस्तों बता देते हैं हमारे कि ये सब ऐसे से ऐसा है, प्लीज़ दोस्तों उन लोगों से दोस्तों मेरी रिक्वेस्ट है कि ऐसा गुमराह मत कीजिए किसी के लिए भी, अपने लाइक पाने के लिए, सब्सक्राइबर पाने के लिए, कमेंट पाने के लिए। जो नॉलेज है, जो जानकारी है दोस्तों सही बताइए। और आपको इस चैनल पर दोस्तों जानकारी जो जानकारी दिखाई जाएगी वो सही जानकारी दिखाई जाएगी, कोई फेक जानकारी आपको नहीं दिखाई जाएगी। मैं आप लोगों को दोस्तों ये चीज़ का वादा करता हूँ, आपको जानकारी सही दूंगा। ये इसका हमारा मेन पावर ट्रांसफार्मर है, इसमें 6 डायोड लगे हुए हैं 5408। इसका आउटपुट ट्रांसफार्मर हमारा इसका ड्राइवर ट्रांसफार्मर रहा। और ये दोस्तों एक मैंने रजिस्टेंस यहाँ बदली है। रजिस्टेंस में इसमें क्या था कि हमारे हाफ वोल्ट नहीं आ रहे थे, वोल्टेज दोस्तों कुछ कम आ रही थी, रजिस्टेंस की जल गई थी, वो ख़राब भी थी। तो मैंने इसको दोस्तों यहाँ 5 ओम 5 वाट रजिस्टेंस लगाया, आपको दिखा देता हूँ। देखिए आप अच्छे से दिखा, 5 ओम 5 वाट लगाया मैं नेगेटिव से मैंने। और इस प्रकार से ये दोस्तों इसमें एक हमने दोस्तों आपको इस प्रकार की दोस्तों एक प्रॉब्लम थी कि जिसका दोस्तों मैं आपको रह नहीं पाया कि मैं आप लोगों को दोस्तों ये चीज़ नहीं बताऊं। तो इस प्रकार दोस्तों ये बहुत बड़ी दोस्तों समस्या है दोस्तों। कस्टमर लेके मेरे पास आया है, एम्पलीफायर दोस्तों मैंने सही कर दिया है। एम्पलीफायर दोस्तों पूरा ख़राब था। आप इसकी कंडीशन देख के पता लगा रहे होंगे कि ये कितना पुराना एम्पलीफायर है। 3 ट्रांसफार्मर वाला एम्पलीफायर है। आजकल दोस्तों हमारे पास ड्राइवर ट्रांसफार्मर वाले एम्पलीफायर आने लगे हैं, हमारी बैटरी बैकअप भी अच्छा देते हैं, बैटरी बहुत कम यूज खाते हैं। मतलब ये वो दोस्तों पुराने ज़माने का दोस्तों एम्पलीफायर है हमारा। और इस प्रकार दोस्तों इसको मैंने ही बना के पहले दिया था। तो इस प्रकार दोस्तों एक वीडियो था, मैंने सोचा आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाए। तो सभी प्रकार की जानकारी थी दोस्तों। इसमें 6800 माइक्रोफैरड 25 वोल्ट के कैपेसिटर लगे हुए हैं 2, और एक 4725 का लगा हुआ है। और ये दोस्तों 150 ओम 10 वाट पॉजिटिव से और 5 ओम 5 वाट नेगेटिव से रजिस्टेंस लगी हुई है। इस प्रकार दोस्तों इसमें ये माइक बोर्ड लगा हुआ है हमारा, 5 माइक का बोर्ड है, हालांकि कोई दिक्कत नहीं है। मास्टर वॉल्यूम हमने डायरेक्ट कर दिया है इसमें, और बेस ट्रबल है, 3 माइक हमारे चलते हैं इसमें। तो इस प्रकार दोस्तों हमारा दोस्तों ये वीडियो हमारा इस एम्पलीफायर के ऊपर है। ये देखिए इस प्रकार दोस्तों ये हमारी जो आवाज़ है दोस्तों इसका नाम नहीं ले रही जाने का।
हम कुछ भी कर रहे हैं, 100 किलो ओम रेजिस्टेंस लगा रहे हैं, यहाँ पर 100 किलो ओम रेजिस्टेंस लगा रहे हैं, तब भी ये रेजिस्टेंस दोस्तों इस प्रकार नाम नहीं ले रही दोस्तों ये हमारी आवाज़ जाने का। तो अगर आप लोगों के साथ भी ऐसी कोई समस्या बनी है किसी मैकेनिक के साथ, और दोस्तों जो भी भाई इस वीडियो को देखेंगे दोस्तों वो काम सीख रहे होंगे या तो मैकेनिक भाइयों के लिए ये वीडियो नहीं है। अगर कोई मैकेनिक भाई इस वीडियो को देखते हैं तो उनको अगर जानकारी इस चीज़ की है तो ज़रूर दोस्तों कमेंट के माध्यम से दोस्तों ये चीज़ें बता सकते हैं हमारे, जिससे कि हमारे सब्सक्राइबर भाइयों को पता लगे। तो ये सब वीडियो दोस्तों आप लोगों दोस्तों के लिए था कि इस प्रकार की जानकारी दोस्तों आप लोगों के लिए मिलनी चाहिए। तो इस प्रकार की दोस्तों अगर आप जानकारी चाहते हैं, अगर आप जानकारी इस प्रकार की लेना चाहते हैं तो आप दोस्तों कमेंट कीजिए कि इस प्रकार की जानकारी हमें चाहिए और हमें दोस्तों एक सही जानकारी चाहिए। देखिए इसमें किस प्रकार का, ये देखिए किस प्रकार का ये एम्पलीफायर आवाज़ कर रहा है पूरा, ऐसा मतलब इसमें एम्पलीफायर में कुछ ना कुछ हमारी कमी है हमारे एम्पलीफायर में, और हमने इस एम्पलीफायर को दोस्तों ऑफ़ कर दिया है पूरा। और इस प्रकार दोस्तों इस एम्पलीफायर में पूरा हमारा सेट में पूरा बहुत ज़्यादा इसमें दोस्तों कमी है। इसमें हमारा ग्राउंड भी सारा लगा हुआ है, सारा हमारा एम्पलीफायर दोस्तों इस प्रकार गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि ये वाले अगर हम वॉल्यूम खोल देते हैं और यहाँ दोस्तों माइक लगाते हैं तब तो हमारे माइक सही वर्क करते हैं, लेकिन अगर हमारा वॉल्यूम यूट्यूब पर चल रहा है, सॉरी इसमें ब्लूटूथ पर चल रहा है, तो अगर इसको अपने वॉल्यूम खोल दिए तो हमारी आवाज़ दोस्तों पूरी बैठ जाती है। तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों, ज़रूर आप लोग दोस्तों कमेंट के माध्यम से बताइए। ये स्पेशल वीडियो आप सभी लोगों के लिए है, और इसका दोस्तों जो भी वीडियो जो भी निकलेगा इसका मैं ज़रूर आपको निकाल बताऊँगा कि ये कैसे से कैसे होता है, आपको इस प्रकार कैसे करना है। ज़्यादा समय तक आपका ऑडियो बोर्ड रखा हुआ होता है या फिर जो स्थिति उसमें बनती है, और अगर मौका लगा दोस्तों तो मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि मैं इस प्रकार से आपका जो पुराना ऐप का जो बोर्ड होता है इसको पूरा भरना बताऊंगा, उसमें कौन कौन सी कहाँ रेजिस्टेंस लगती है। दोस्तों थोड़ा वीडियो लंबा जरूर होगा दोस्तों, लेकिन आप उससे अगर बोर्ड को लगा देंगे कहीं पर तो मैं आपको गारंटी देता हूँ इस चीज़ की कि कहीं भी आपका कोई सी भी कंपनी का एम्पलीफायर हो, आपकी आवाज़ इतनी शानदार रहेगी और सभी एम्पलीफायर में दोस्तों वो बोर्ड आपका मैच करेगा। ऐसे ही आपको मैं इसका डाटा दूंगा आपको। तो दोस्तों चैनल पर दोस्तों बने रहिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है जिन भाइयों ने तो उनसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों। लाइक करने में दोस्तों बहुत कंजूसी करते हैं, लाइक करने में दोस्तों कुछ नहीं जाता, आपका लाइक ही दोस्तों हमें बढ़ावा देता है ये सब काम कराने के लिए। तो हम सब दोस्तों समय निकाल के आप सबको ये सब चीज़ें दोस्तों दिखाते हैं। तो ज़रूर दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाइए, ज़रूर दोस्तों एक वीडियो को कमेंट कीजिए। आप दोस्तों आप लोग सभी लोगों के लिए एक वीडियो इस पर बनाया हुआ है, तो आप लोग इस ज़रूर कमेंट कीजिए। जो भाई सीखना चाहते हैं तो वो ज़रूर दोस्तों कमेंट करें, और जिनको आता है तो वो ये बता सकते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। ओके दोस्तों बाय, फिर मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के सभी दोस्तों को जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ओके फ्रेंड्स बाय।